दोस्तों हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं सिखाऊंगा लेडीज़ कॉलर नेक। दोस्तों ये 3 तरीके में बताऊंगा। दोस्तों एक होता है कॉलर जो पूरा स्ट्रेट खड़ा होता है, दूसरा होता है जो हल्का मतलब इस तरह से सटा होगा, और दोस्तों तीसरा होगा जो रेडीमेड में होता है। और दोस्तों उस इस तरह से जैसे कि हमारा एक पट्टी दिखता है गले में, उस तरह से वो दिखेगा। 3 तरीके बताऊँगा, 1 2 3 पार्ट ऐसे बता के समझाऊँगा मैं। तो दोस्तों जो दूसरा नंबर का होगा वो इस तरह ऐसा बैन है, इस ऐसा बैन है वो दोस्तों, चाहे आपका बैन का प्रॉब्लम हो, जैसे कि कोई कस्टमर होगा ये खींचता होगा, नहीं बैठता होगा, तो उसके उस कारण आप जैसे कि बैन नेक नहीं बनाते होंगे। तो दोस्तों आप उसी प्रॉब्लम के लिए, वैसा प्रॉब्लम हो तो 2 नंबर जो बैन बताऊंगा वो आपको यूज करना है। सेम जैसे मैं बताऊंगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बहुत ही अच्छा है, तीनों बैन जो बताऊंगा बहुत अच्छा है। तो दोस्तों ये सीखने के लिए वीडियो लास्ट तक देखना होगा। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों मैं ये बोकरम में सिखाऊंगा, तो मैं ये बोकरम ले रखा हूँ। तो दोस्तों मैं सिखा रहा हूँ अभी, जैसे कि आप कॉलर हो, आप साइज़ के हिसाब से कॉलर होता है। जैसे हम नाप लेते हैं, गले का हिस्सा नाप लेते हैं, उससे 1-1.5 इंच प्लस करते हैं, तो नाप से कर लेते हैं। तो मैं सिखा रहा हूँ अभी मैं आपको 15 इंच कॉलर कटिंग करके, ठीक है। तो अक्सर मैं जो बैन वाला होता है तो उसमें चौड़ाई जो नेक का होता है मैं 3 इंच रखता हूँ। दोस्तों ये 3 इंच इस तरह से रखने के इस तरह से ये 3 इंच चौड़ाई जो नेक का होता है, ठीक है। तो इस तरह से रखने के बाद तो देखिए, तो ये 3 इंच आने के बाद जो बैन होगा, तो जो पहला नंबर है ये बताओ, पहला नंबर आप नोट कीजिएगा, जो 1 नंबर है। तो पहले ये मैं सिखा रहा हूँ, इस तरह से 3 इंच नोट करने के बाद इसमें स्ट्रेट करेंगे, ये हमेशा स्ट्रेट होगा। इसके बाद देखिए मैं यहाँ निशान लगाया 15 इंच पे, इस तरह से लग गया। और इस तरह से हम स्ट्रेट आने के बाद यहाँ से मेरा शेप आएगा इस तरह से, ठीक है दोस्तों। इस तरह से मेरा शेप आएगा। देखिए ये मेरा दोस्तों ये 2.5 इंच करीब इस तरह से घूमेगा, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ से हाफ इंच इधर से लिया, तो यहाँ पे हाफ इंच निकालने के बाद ये मेरा 2.5 इंच तक इस तरह से घूमेगा, ठीक है। इस तरह से 2.5 इंच आएगा। इस तरह से हम 15 चेक करेंगे। उसके बाद बैन का जो चौड़ाई होगा, ये जो चौड़ाई होगा दोस्तों 1 इंच 1 सूत्र रखेंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से निशान लगने के बाद देखिए इसमें होता है कभी कोई ऐसा चौकोर रखता है, कोई इसमें गोल रखता है, शेप करता है, ठीक है। तो इस तरह से ये पहला वाला हो गया। इसमें देखिए दोस्तों ये बैन होगा जो ये भी सही से बैठ जाता है। आपको ये नहीं कि स्ट्रेट कर लेंगे इसमें हम गोलाई दे देंगे, ऐसा आपको नहीं करना है, ठीक है। वो होगा क्या, बैन आप जब ये अटैच कर दीजिएगा, तो अटैच करने के बाद जब बैन को आप चाहिएगा ऐसे करेंगे तो वो ऐसे गोल नहीं रहेगा, वो ऐसे मतलब खिड़ जाएगा, मतलब स्ट्रेट हो जाएगा। तो ये वाला हम इस तरह से गोल करेंगे तो ये गोल ही रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से जैसे हमने ये निशान लगाया था, पहले वाला, तो इस तरह से हम कटिंग करेंगे। ठीक है, जहाँ मेरा लंबाई होगा, कभी भी हमेशा हम बैन जो कटिंग करेंगे थोड़ा बारीक करेंगे, जब हम उस तरह से आगे बताऊंगा मैं। ये जो मैं कटिंग कर रहा हूँ ये हमें चौक के निशान पर नहीं जाना है दोस्तों, ये हमें खुद भी देखना है कि मेरा ये एक जैसा कट रहा है कि नहीं, ठीक है। ये हमें एक अंदाज से चौक जो निशान लगाए हुए एक ये अंदाज होता है, ठीक है। ये इस तरह से कट जाएगा। कभी भी जो ये 3 इंच में नापा था, देखिए इस तरह से 3 इंच और ये 6 इंच, ठीक है। ये हमारा बैंड का जो शोल्डर का जो गला जैसा हमको होता है नॉर्मल, वो चौड़ाई स्ट्रेट ही रखना होता है, ठीक है। क्योंकि हाफ इंच हम उठा के कटिंग करते हैं तो वो उस जगह पे स्ट्रेट होता है, गोल नहीं होता बैक में। जेंट्स जो होता है उसका तीरा अलग से लगता है, तो उसका जो फ्रंट में गिरता है तीरा, तो वो 1.5 इंच करीब
फ्रंट में गिरता है उसमें गोल काटा जाता है, वो जेंट्स के लिए अलग होता है। देखिए इसको जब हम इस तरह से हम इसको जब हम अटैच करेंगे ये इस तरह से आएगा। ठीक है दोस्तों, ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है ना। ये इस तरह से स्टिचिंग होने के बाद ये ऐसे ही गोल दिखेगा। अगर इसको आप स्ट्रेट कर लेते हैं तो ये इस तरह से होने के बाद आपका जो कुर्ती होगा वो इस तरह से खिड़ जाएगा। ठीक है, तो ये पहला नंबर हो गया। एक नंबर में ये बहुत ही अच्छा से बैठेगा। ठीक है, तो अब दूसरा नंबर बताऊंगा दोस्तों, इस पर आप ध्यान दीजिएगा। चाहे आपका बैंड का प्रॉब्लम हो, 2 नंबर है ये। ठीक है, बताया था आपका चाहे बैंड का प्रॉब्लम, कोई कस्टमर का अगर बैंड आपका नहीं बैठ रहा है तो इस तरह से आप उसका बैंड कटिंग करके स्टिचिंग कीजिएगा। एक तो ये वाला बता दिया। इस तरह ये जो बताने वाला हूँ ये बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों इसका आप ध्यान दीजिएगा कि हमने इसको इस तरह से फोल्ड किया पेस्टिंग में, जैसे आप कटिंग करेंगे तो इस तरह से करेंगे। ठीक है, इस तरह से ये हमारा बंद इधर है, ओपन इधर है। ठीक है, इसका चौड़ाई जो रहेगा दोस्तों इस तरह से देखिए, इसका चौड़ाई हम लेंगे 11 इंच। ठीक है, 11 इंच हमने चौड़ाई लिया। 11 इंच चौड़ाई लेने के बाद इसको हम डीप करेंगे दोस्तों 6.5 इंच। ठीक है दोस्तों, ये 6 इंच है दोस्तों। ये 6 इंच है, ये आपका नॉर्मल साइज रहेगा। जैसे कि हमने 34 साइज से लेके 42 इंच, ठीक है, 42 इंच तक ये बैंड आएगा। ठीक है, चलो 40 कर लेते हैं। 34 से लेके 40 तक, 34 से लेके 40 तक ये आपका साइज रहेगा। अगर आपका 30-32 हो तो दोस्तों इसका 6 कर लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमने साइज 6 लिया है। 30 से 34 तक आपका ये डीप जो रहेगा 6 करेंगे। अगर 34 से 40 है तो 6.5 करेंगे, और 40 से 48 है दोस्तों इसका हम 7 करेंगे। ठीक है, ये 3 ऑप्शन है। 30 से 34 6, 34 से 40 6.5, और 40 से 48 7, ये डीप करेंगे। तो इस तरह से हमने लिया 6.5, फिर इधर से लिया था 5.5, यहाँ से हम लेंगे 5.5। ठीक है, इसको हम स्ट्रेट कर लेते हैं, चौकोर इस तरह से कर लेंगे। इसके बाद आपको समझ आ रहा हो कि मैं बोर्ड नेक बता रहा हूँ, सेम वही है दोस्तों, लेकिन इसमें आपका शेप का फ़र्क होगा। हमने एक ये बोर्ड नेक बताया हूँ मैं, बोर्ड नेक क्या है। जैसे मैं बताया हूँ बोर्ड नेक दोस्तों, आपको ऐसे ही वैसे ही कटिंग करना है। ये नहीं कि उसको हम डीप कर देंगे तो वो गोल हो जाएगा, गोल गला हो जाएगा। आप यूट्यूब में देखे होंगे, बोर्ड नहीं होता, वो गोल ही होता है। आपको पता नहीं कैसे पसंद आता है। बोर्ड नेक वो होता है, आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे मूवी में, जो पूरा ऊपर से पूरा शोल्डर कट होता है, हल्का सा मामूली सा होता है 1 इंच करीब, या तो शोल्डर ही पूरा कट हो जाता है, वो होता है बोर्ड नेक। ये नहीं कि गोल को हम चौड़ाई कर दिए तो बोर्ड नेक हो गया। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब सेम वही रहेगा, लेकिन हमारा शेप में फ़र्क रहेगा। तो देखिए किस तरह से, इधर से दिखाओ दोस्तों, आपको ध्यान देना है। ये पॉइंट हमने चौड़ाई लिया था, ये मेरा डीप है। ठीक है, इसमें हमें गोलाई देना है बोर्ड नेक के जैसा, लेकिन जैसे आप बोर्ड नेक काटते हैं वही शेप करना है, सेम वही देना है। गोल के लिए जैसा करना है, जैसे मैं बोर्ड नेक बनाया हूँ जो आपको मिल जाएगा आई बटन पे, वो बोर्ड नेक है। ये आपका जैसे आप बोर्ड नेक काटते हैं सेम वही है, लेकिन इसमें ये गोलाई गोल गले जैसा है। ठीक है, इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। ये जो एक्स्ट्रा है इसको हम कटिंग कर देते हैं, थोड़ा पकड़ने में सही रहेगा। दोस्तों आपको कैंची आराम से करना होगा, स्पीड में नहीं, ये काम जल्दी वाला नहीं है। कभी भी हम अगर बैन कटिंग करते हैं, ठीक है दोस्तों, कभी भी बैन हम कटिंग करते हैं तो कभी भी ज़्यादा ही कटिंग करेंगे, आधा इंच, हाफ इंच, 1 इंच। तो ये थोड़ा फ़र्क है, मतलब गोल नहीं हुआ तो इसको हम रिपेयर कर सकते हैं एक बार में, कभी कभी नहीं कटता है।
ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हमेशा आपका गोल ही रहेगा। ठीक है दोस्तों, ये ऊपरला साइड गोल रहेगा। चौड़ाई आप 1 इंच या 1 इंच 1 सूत, इससे ज़्यादा बेन का कभी नहीं रखना है। तो दोस्तों ये बोर्ड नेक हो जैसा है, लेकिन इसमें सेब में ज़्यादा रखा हूँ, ठीक है। क्योंकि देखिए ये जो है, ये बताया था ये गोल होता है, तो इस तरह से ये गोल होगा, ठीक है, ये गोल ही होगा। तो जब इसको हम पहनेंगे, ये सूट में बना के जब इसको पहनेंगे जिसका भी है, तो देखिए दोस्तों ये इतना अच्छा से फिट बैठ जाता है कि आप भी हैरान हो जाइएगा। देखिए कभी भी आप जो बैंड कीजिए, कटिंग कीजिएगा 1 इंच आप ज़्यादा ही कटिंग कीजिएगा। अगर बड़ा हो जाए, आपको लगेगा ये दिखने में छोटा है, तो यहाँ से हम सेब बना के छोटा कर देंगे, ठीक है। ये 34 से मैं 40 बताया, इस तरह से डीप आप बढ़ा के कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा से बैठ जाता है। ये 2 नंबर में बताया, 2 नंबर में, ये 2 नंबर है, ये 1 नंबर है, 1 2, ठीक है। अब मैं तीसरा बताने वाला हूँ, जो ये बहुत ही खास है। जैसे कि जैसे कि हैवी साइज है 48 50, ये उसमें खास कर, जैसे कि कोई कस्टमर बोलता है मुझे बैंड बैठा हुआ चाहिए, जैसे कि बैंड स्टिचिंग होने के बाद ये खड़ा नहीं होगा, मतलब ये खड़ा इस तरह से खड़ा नहीं चाहिए, पूरा इस तरह से बैठ जाना चाहिए, इस तरह से बैठ जाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। इस तरह से बैठ जाएगा वो बैंड, ठीक है। ये बैंड का देखिए लुक कैसा आता है। ये बैंड का लुक आएगा, ये हल्का सा मतलब इधर झुका आएगा, और ये बैंड का जो है, ये बैंड थोड़ा स्ट्रेट होगा, ठीक है। वह पहला नंबर जो मैं कटिंग किया था वो स्ट्रेट होगा, दूसरा नंबर में हल्का सा झुका होगा, और तीसरा नंबर जो वो सिर्फ इस तरह से होगा, कपड़े जैसा पूरा चिपका हुआ। दोस्तों ये बैंड है 3 नंबर, 3 नंबर, ठीक है दोस्तों। तो ये बैंड मैं बताया, ये पूरा जैसे कि रेडीमेड होता है, पूरा बैठा हुआ होता है, जैसे कि हमारा कपड़ा होता है उसके साथ बैठा हुआ होता है। तो मैं तीनों बताऊंगा भी एक जगह रख के कि, तो इसमें दोस्तों, तो इसका बैंड का चौड़ाई जैसे आपका होगा कपड़ा ये पेस्टिंग, तो बैंड का चौड़ाई मैं बताया हूँ 1 इंच से 1 इंच और 1 इंच 1 सूत, ठीक है। तो 1 इंच इस तरह से मार्जिन हम छोड़ देंगे। यहाँ से हम लेंगे 5.5 इंच, ठीक है दोस्तों, 5.5 इंच लेंगे इधर से। और दोस्तों इसका जो सेंटर होगा, इससे इधर से कर लेंगे हम 3 इंच। हमने यहाँ पे 1 इंच छोड़ा है, इधर भी छोड़ा है। अगर आपका पेस्टिंग ज़्यादा होगा तो इसमें ये टेंशन नहीं होगा छोड़ने का। तो बीच में हम इसका गैप लेंगे 5.5 इंच, ठीक है। इसका बीच में जो हम इस तरह से रखेंगे चौड़ाई 3 इंच। तो इसको इस तरह से हम स्ट्रेट कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरह से करने के बाद इस पर हम एक गोल बनाएंगे। ठीक है, इस तरह से गोल हो जाएगा। गोल करने में देखिए दोस्तों, ये हमने रखा चौड़ाई 3 इंच, जो गले का चौड़ाई होता है बैन का, तो वो 6 होगा। ये आपस में मतलब हाफ 3 है। इसका जो चौड़ाई है दोस्तों, ये हमने रखा है 1.5 इंच। ये मेरा 1.5 इंच बैक जाएगा। 3.5 से 4 इंच हैवी साइज़ में 4 इंच तक फ्रंट जो हम कुर्ती की जो हाला छांटते हैं बैन अटैच करने के लिए, वो 3.5 से 3 3.25 से 3 भी आता है कम साइज़ में। तो 3 से लेकर 4 इंच तक हाला छटता है, हैवी साइज़ में 4 इंच भी होता है। तो ये हमने ये फ्रंट रखा है, ये हमने बैक रखा है। तो इसको दोस्तों हम इसको कटिंग कर लेते हैं।
ठीक है दोस्तों, ये फ्रंट है, ये बैक है। तो 1 इंच हमें चौड़ाई रखना है, इसको भी हम कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसको कटिंग कर लिया है। इसमें एक मैं बता दूं, कोई होता है कि बैंड जो होता है कुर्ती का, तो दोस्तों इस तरह से होता है और बीच में इस तरह से हमारा गैप आता है। ठीक है, बीच में कोई बैंड में जो इस तरह से गैप भी होता है, किसी में ये पूरा आपस में चिपका हुआ होता है, मतलब इस तरह से होता है, गैप नहीं होता है। अगर गैप नहीं होगा तो ओनली आपको इसमें एक शेप दे देना है, जैसे कि हमने फ्रंट बताया, फ्रंट में इस तरह से हमें शेप दे देना है। अगर गैप नहीं होगा तो ठीक है। अगर हमारा गैप नहीं होगा तो देखिए इस तरह से होगा, आएगा ये, इस तरह से गैप नहीं होगा तो ये 3 नंबर है। ठीक है, गैप नहीं होगा तो सिर्फ आपको शेप देना है। अगर किसी में गैप हुआ तो गैप के हिसाब से इसको हम मतलब छोटा कर देंगे। ठीक है, कभी भी बैन कटिंग करेंगे तो बड़ा करेंगे, जैसे कि हमने ये लिया था इस तरह से, हमने ये 5.5 लिया था, मैं 6 भी कर सकता हूँ। तो ये जैसे कि 48 साइज़ होगा तो हमने 3 लिया है तो 3.25 भी रख सकता हूँ 48 में, 47, 46 में। ठीक है, बड़ा होगा तो मैं यहाँ से सिलाई लगा के, मतलब सिलाई लगा के छोटा कर सकता हूँ। कभी भी आप बड़ा कटिंग करेंगे, कोई भी बैन हो, बड़ा ही कटिंग करेंगे पहले। तो दोस्तों ये तीसरा नंबर है। और दोस्तों इसमें आपको ध्यान रखना, जैसे हमने ये बैक में ये इस तरह से हमने बताया कि बैक हमारा, ये हमारा जो 1.5 इंच में बताया था, तो ये हमारा सेंटर में आना चाहिए। 1.5 इंच हमारा बैक में जाएगा, 4 इंच मेरा फ्रंट में होगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो शोल्डर का जोड़ होगा हमारा यहीं पे आना चाहिए बैन स्टिचिंग में। और भी मैं एक आइडिया बता दूँ, जैसे हमारा ये इस तरह से हमारा होगा सूट। ठीक है, ये हमारा होगा बैक और ये दोस्तों ये हमारा होगा सूट का पल्ला। ठीक है, ये हमारा बैक होगा, आर्मोल हो गया, समझ लीजिए ये मेरा आर्मोल हो गया, ये हमारा सूट का मतलब क्रीच हो गया सेंटर का। ठीक है, ये हमारा तो शोल्डर हो गया। जब ये बैन होगा हमारा, जैसे हमारा ये ओपन है। ठीक है, जब ये ओपन है तो दोस्तों जैसे हमने ये 1.5 इंच रखा है नाप, इस तरह से जब हम इसको जब हम स्टिचिंग करेंगे, स्टिचिंग करने में चाहिए, जब पहले हम गला नहीं कटिंग करेंगे, जैसे हम बैन में जैसे कि 3 इंच 2.5 इंच आगे छांट देते हैं, कटिंग कर देते हैं, उस तरह से नहीं करेंगे। पहले हम शोल्डर जोड़ देंगे और शोल्डर जोड़ने के बाद ये बैन हम इस तरह से गोली अटैच करेंगे, मतलब तैयार करेंगे इस तरह से हम गोली कपड़े पे सिलाई लगाएंगे। ठीक है, मार्जिन रखते हुए, नकली पल्ला रखते हुए इसको बना लेंगे बैन को। और इस तरह से बैन तैयार करने से पहले तो दोस्तों जैसे हमारा ये फ्रंट है ओपन वाला, तो वही 1.5 इंच को इस तरह से देखिए ये निशान है, तो हमारा शोल्डर का जोड़ होगा तो 1.5 इंच हमारा यही रहेगा। ठीक है, और ये पॉइंट जो है हमारा जैसे कि हमारा सेंटर होगा क्रीच बैक फ्रंट का शोल्डर जोड़ने के बाद। ठीक है, इस तरह हमारा सेंटर पर रहना चाहिए और ये पॉइंट मेरा सेंटर पे ही रहना चाहिए। ठीक है, आप समझ गए होंगे, ये मेरा सूट का सेंटर है, दोनों पल्ला मेरा इधर है आर्म होल के साइड में। ठीक है, ठीक है दोस्तों, दोनों आर्म होल मेरा इधर है, बैक फ्रंट 13 जोड़ दिया मैं। ठीक है, और ये मेरा जो निशान है ये हमारा क्रीच है। अभी सूट मेरा 2 डबल पार्ट है, फोल्ड किया हुआ है। तो बैन कटिंग करने में, कटिंग करने के बाद जो ये मैं 1.5 इंच निशान लगाया था, ठीक है, ये 1.5 इंच हमारा जोड़ पे ही होगा। 1.5 इंच लगाया था, 1.5 इंच हमारा बैक में जाएगा कॉलर, जो बाकी एक्स्ट्रा होगा वो हमारा फ्रंट में होगा। आप 1.5 से 2 इंच भी बैक कर सकते हैं, इस तरह से 1.5 बताया, 2 इंच पे भी हम शोल्डर का सेंटर रख सकते हैं। ठीक है,
और आगे 3.5 4 इतना तो आएगा ही। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे सूट में। इस तरह से हम निशान लगाएंगे एक, ठीक है। इस तरह से ये मेरा बैन का तैयार होगा। जो हाला कटिंग करेंगे उसको, जो बैन अटैच करते हैं उसको मैं हाला कहता हूँ। तो इसमें 1/2 इंच मार्जिन रखते हुए इसको कटिंग करेंगे। मतलब हाला इसका जो बैन अटैच होगा 1/2 इंच हम कम कटिंग करेंगे, ताकि 1/2 इंच इसमें मार्जिन जाएगा, ठीक, स्टिचिंग में। तो इस तरह से मतलब गला नहीं आपको काटना, पहले शोल्डर कटिंग कर जोड़ना है, उसके बाद जैसे मैं बताया उस तरह इसको करना है। तो ये हो गया मेरा 3 नंबर का। और मैं बता दूं दोस्तों, देखिए ये है हमारा 1 नंबर दोस्तों, ये 2 नंबर, ये 3 नंबर, ठीक है दोस्तों। आपका कस्टमर अगर बोले कि हमें बैन हमारा पूरा फिट सही से चाहिए बैठा हुआ, तो ये बैन यूज करेंगे। अगर कोई कस्टमर बोले कि जैसे कि इस तरह से खरा नहीं होना चाहिए बैन हमारा, ठीक है, खरा नहीं होना चाहिए, ये हल्का सा टेढ़ा होता है, तो ये बैन यूज करेंगे 2 नंबर। ये बैन तो आपको पता ही चल गया होगा। तो ये बैन हमारा खरा होगा। तो इस तरह से दोस्तों ये 3 बैन मैं यूज करता हूँ अपने कस्टमर के लिए। तो मैं बताया 1 इंच 1 सूत्र रखेंगे, ये नहीं रखेंगे कोई चौड़ा हो गया कोई पतला हो गया, इस तरह बराबर करेंगे कटिंग करके। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट ज़रूर करें।